हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज जो हम रेसिपी शेयर कर रहे हैं वो चिकन आलू का शोरबा और चिकन आलू सूप वाला हमने बनाया था। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और शेयर करें। तो सबसे पहले हमने एक डिश की ली और उसमें ऑयल डाला और ऑयल को हम गर्म करेंगे। तो जितने भी मेरे न्यू व्यूवर्स हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और शेयर करें। और हमने चिकन को अच्छी तरह जो है वॉश कर लिया था और हमने अब ऑयल में इसको डाला और अब हम इसको फ्राई करेंगे। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो फिर बाकी मसाले ऐड करें। और बाकी जो मसाले हैं प्याज, अदरक, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्ची, उनको हम ग्राइंड कर लेंगे और फिर हम उसे ऐड करेंगे। तो चिकन को हमने थोड़ा सा फ्राई किया और अब हम बाकी का सारा मसाला इसमें डाल देंगे। साथ ही हम बाकी के मसाले ऐड कर देंगे। काली मिर्च, गरम मसाला पाउडर, सारे मसालों को ऐड करके साथ ही मसाले के तो हमने इसको अच्छी तरह भूनेंगे। और जब ये अच्छी तरह भून लेंगे तो फिर हम इसमें आलू ऐड करेंगे, सूखा धनिया, लाल मिर्चें, हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च, और अब हम इन तमाम मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और अब हम अच्छी तरह से इसको भूनेंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट नहीं होता। तो ये हमने देखें चिकन अच्छी तरह से भूनना है। और इसका ऑयल भी जो है वो सेपरेट हो गया हुआ है। और आलू मैंने काट के रख लिए थे, अच्छी तरह से वॉश करके उसकी कटिंग करके छिलका वगैरह उतार के, और अब हम आलूओं को डाल देंगे। और मसाला हमारा चिकन हमने अच्छी तरह भून लिया था और अब इसी मसाले में हम थोड़ा सा आलूओं को भूनेंगे और फिर इसमें पानी ऐड करेंगे। जितने आपको सूप चाहिए उसके मुताबिक अकॉर्डिंगली आप ऐड कर सकते हैं।
और अब हम इसके ऊपर जो है हरा धनिया डाल देंगे। हम इसको डिश आउट कर लेंगे। टेस्टी बाइट्स रेडी। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, टाटा, बाय बाय।